कराइए। तो दोस्तों पीवीसी सीलिंग काफ़ी अच्छी चीज़ है और यहाँ पर इसकी बात करें तो प्राइस की भी बात करेंगे। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। यहाँ पर बेनिफिट की मैं आपको बात बताऊँगा। दोस्तों क्या है कि देखिए ऊपर की तरफ अगर सीलन भी आ जाती है तो यहाँ पर जो पीवीसी जो सीलिंग है आपकी उस पर किसी भी तरीके का कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला। अगर आपका पानी भी गिरता है या कोई भी होता है आप किसी भी छत में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जहाँ पर आपने टीन पट्टियाँ भी डाली हुई हैं तो वहाँ पर भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।